हेलो जी, वेलकम बैक टू अ न्यू ब्लॉग। और अभी हम करने वाले हैं नाश्ते की तैयारी। बच्चे बैठे हुए हैं, माता जी बैठी हैं और आज हम बनाने वाले हैं माता जी के लिए सैंडविच। तो चलें दिखाते हैं कैसे बनाते हैं हम सैंडविच अम्मा की फरमाइश पे। आज ब्रेकफास्ट में बन रहा हमारे यहाँ सैंडविच। माता श्री की खास फरमाइश थी कि सैंडविच बनाओ। ये बनाया था मैंने सैंडविच का मसाला। आज हम जा रहे हैं बड़ी दीदी से मिलने वापस, और मेरे साथ हैं दो दोस्त हैं। अम्मा यहाँ बैठी है। अम्मा हेलो कर। हेलो कर। हम आएंगे फिर शाम को, ठीक है? चलो अब हम चलते हैं बड़ी दीदी के वहाँ। ये सजा हुआ है यहाँ मार्केट। परी बैठी है सामने। ये देखो, वाह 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 वाह, इसे हटाओ। ये देखो देखो गाइस, कितना बेहतरीन चिकन बनाया है दीदी ने। किसी को खाना है तो इसको निकाल मेरे लिए। क्या ये वाला? हाँ ये तो सही में बहुत ही टेस्टी बना रखा है बिल्कुल। दीदी तो वैसे ही खाना बहुत अच्छा बनाती है हमारी। हाँ, और ये बनाया है सिंपल पनीर भुर्जी, जो कि मुझे पता है बहुत अच्छी हो रही होगी। ट्राई करो। मज़ेदार। और आज की हमारी मास्टर शेफ है हमारी बड़ी बहन। इधर देखो भाई, मास्टर शेफ दीदी काम करते करते बेचारी परेशान हो गए। हाय लाम। और ये बनाया है बड़ी दीदी ने, बहुत ही ज़्यादा मस्त स्पाइसी चिकन, जो कि बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार हो रहा है। पर यहाँ पर लेके बैठी हुई है, मैं यहाँ पर खा रही हूँ, और जो कि बहुत सही में कलर देख के आपको अंदाज़ा होगा। वाह दीदी बहुत अच्छा हो रहा है। हाँ मेरा छोटा भाई होता और मजा आ जाता, उसके बिना अच्छा नहीं लग रहा। बता दे फिर, बोल दे। बोल तो रही हूँ। हाँ दिल्लू आजा भाई, तू आया नहीं, तेरे बिना बहुत बुरा लग रहा है। मैं आई हूँ, इतना अच्छा नहीं लग रहा खोना दी। नहीं नहीं ऐसा नहीं है, मेरा भाई आता और मजा आ जाता। पर बता कैसा हो रहा बुआ का चिकन? वो अपना अगर पापा आते ना इतनी कम मिर्ची डालनी पड़ती। अरे आएगा तो खिलाऊंगी। बुआ तो वाइट का बेस्ट चिकन बनाती है। हाँ हाँ बुआ होटल खोलते हैं, चल। परसों वहाँ जाएंगे खाने। मेरे को नोट इकट्ठा करने के लिए रखना दीदी, मैं उसी काम के लिए हूँ बस। तू बनाएगी चिकन, मैं नोट इकट्ठा करूँगी। हाँ दी, तू लास्ट में पतीला चाटना बचा हुआ। रोटी के साथ। आज दीदी ने हमको चिकन बांटी। दीदी ने बनाया वर्ल्ड फेमस चिकन। और कल है नामकरण हमारे यहाँ छोटे बेबी का, जो कि अंदर है अपनी मम्मा के साथ। और छोटा भैया हमारा बाहर खेल रहा है अपने भतीजे के साथ, और हम यहाँ चिकन एंजॉय कर रहे हैं। मेरा बेटा वहाँ बुआ के घर से आके ऐसे खेल रहा है देखो। और ये लगाई है मच्छर भगाने वाली मस्कीटो अगरबत्तियाँ। यहाँ इसके बिना नहीं काम बनता है। नहीं क्या धुआं लगेगा? ऐसे धुआं लग रहा है, खुशबू आ रही होगी ना। और आज हमारे यहाँ खास मेहमान आई हैं नामकरण के लिए, बुआ जी, जो कि मस्त खर्राटे लेके सो रही है। हाय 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 हाय, बुआ के खर्राटे कितने मज़ेदार हैं।
आए बुआ कितने प्यार से सो रही भाई। भैयू देख बुआ दादी देख कैसे सो रही है इतने मज़े से। और परी यहाँ लुढ़क रखी है। अम्मा इधर टांग पसार के टीवी देख रही है। अम्मा की टीवी लगी है। ये रही हमारी अम्मा जो कि टांग पसार के टीवी देख रही है अभी रात में। कौन सी पिक्चर देख रही है अम्मा? हिंदुस्तानी और अनिल कपूर। बाप रे एक साथ 2 पिक्चर देख दे रही। अम्मा की स्ट्रेटजी ये है, अम्मा देख रही है अभी राजा हिंदुस्तानी मूवी, और जैसे ही इसमें ब्रेक आ रहा है अम्मा अनिल कपूर की पिक्चर देख रही है अम्मा, है ना अम्मा? बाप रे मजे। अम्मा की टीवी जानो अम्मा जानो, अम्मा की टीवी जानो अम्मा जानो। और टाइम हो रहा है अभी 11:15। हम आए थे 10:30 बजे। 15 मिनट हो गए हमें आए हुए और अम्मा लगी है बिल्कुल मज़े से टीवी देखने में। गेट बंद कर दिया अम्मा? लगा दिया होगा। लगा दी परी? गेट में ताला लगा दिया था। और हमारा सोने का सेटअप आज हमने ऐसे तैयार किया है, देखो ज़मीन में मस्त पसर के सोएंगे। यार मुझे बेड में सोने से ज़्यादा मज़ा ज़मीन में सोने में आता है। और मेरे लड़के ने चारों तरफ अपने खिलौने बिखेर रखे हैं। अम्मा अम्मा ये प्याज के दाने में क्यों लगाया है ये? अम्मा ने मस्कीटो कॉइल जलाने का उपाय बना रखा था, एक टेम्परेरी उपाय। मज़ेदार है यार। क्या है ये? रात में भी चैन नहीं तेरे को? खट से जोर से आवाज़ मत करना, बुआ दादी उठ जाएगी। भैया बुआ दादी उठ जाएगी, मत कर। तुम क्या कर रहे हो भैया आधी रात को? ये भैया क्या खतरनाक शॉट मारने वाला। मार मार मार, बहुत जोर का मारे हैं भैया। हमारे यहाँ कानपुर ये कैसे बोलते थे, लखनऊ के नवाब लोग कैसे बोलते थे? का शॉट मारे हो भैया, एकदम भौकाल मचा दियो। यहाँ तो एकदम भौकाल मच रखा है योगी जी का। भाई जहाँ जा रहे हैं ढोल बज रहे हैं। पहली बात तो सब जगह योगी योगी मोदी मोदी हो रहा है। और जिस ऑटो में बैठो ना बस यही बातें हो रही हैं। योगी जी भौकाल मचा दिए इस बार भी। मार डालो भैया। परी तो सो गई थी भैया, देख सो गई देख। भैया देख उसको 1 मिनट में नींद आ जाती परी को। भाई साहब परी का ना नहीं मेरी खाती है परी। देखो 1 सेकंड में सो जाती ना परी, यो ना सोता है 1 मिनट में। और अब हम आ चुके हैं दीदी के यहाँ से। हमें आए हुए 15 मिनट हो चुके हैं। हम कर रहे हैं सोने की तैयारी और आंखों में नींद भर गई है, थकान हो रही है क्योंकि हम सुबह से गायब हैं घर से। और हम गए थे सुबह 10 बजे 10:30 बजे और हम पहुँचे हैं रात के कितने बजे पहुँचे जा? हाँ रात के 10:30 बजे हम घर पहुँचे हैं। और सुबह कम से कम हम 10 सवा 10 पे निकल गए थे। ओह सुबह से लापता है देखो हम। अरे ना करो भैया आप सो जाओ। अरे मम्मा रुको। का भौकाल मचा रहे भैया तुम ये? मम्मी लाइट बंद कर दो। हाय परी को डिस्टर्ब क्या कर रहा है? छोड़ अब। चलिए इसी के साथ हम अपना आज का व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं आज आप लोगों को हमारी आज की आवारागर्दी वाला वीडियो अच्छा लगा हो। और अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, चैनल को लाइक करो, शेयर करो और तब तक ले बाय बाय। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, गुड नाइट।